हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आरुष हेल्थ केयर की इस नई वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मेरे पास है एक नया टॉपिक जिसका नाम है हेमोप्टाइसिस। इस कंडीशन के बारे में हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि ये क्या कंडीशन होती है, इसके क्या कारण होते हैं, ये कैसे फैलता है, किस प्रकार से इससे बचना है। तो इन सब के बारे में दोस्तों हम डिटेल में बात करने वाले हैं, तो प्लीज आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए बात करते हैं हेमोप्टाइसिस के बारे में। दोस्तों, ये एक मेडिकल कंडीशन होती है जिसके अंदर खांसी के साथ खून या खून युक्त बलगम आता है। ये उल्टी में जो खून आता है उससे बिल्कुल अलग होता है। ये कई अंडरलाइन स्थितियों का संकेत हो सकता है जिनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं हेमोप्टाइसिस के कारण के बारे में कि इसके क्या कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहला है इन्फेक्शन। इसका सबसे पहला इन्फेक्शन कारण है, उसके अंदर आपका ट्यूबरकुलोसिस आ सकता है यानी कि तपेदिक। ये एक प्रमुख कारण हो सकता है जिसमें खांसी के साथ बुखार और रात को पसीने की समस्या हो सकती है। नंबर 2 यहाँ पर है ब्रोंकाइटिस। इस कंडीशन में श्वास नलियों में सूजन आ जाती है जो खून के साथ खांसी का कारण बन सकती है। नंबर 3 दोस्तों यहाँ पे है निमोनिया। ये एक फेफड़ों का इन्फेक्शन है जो कभी कभी खून युक्त बलगम का कारण बन सकता है। दोस्तों, इसका दूसरा कारण जो है क्रोनिक कंडीशन हो सकती है। इसके अंदर आपका क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज आता है जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में COPD कहते हैं। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और एम्फिसीमा इसमें शामिल हैं जो श्वास नलियों के क्षति के कारण खून लाने की समस्या उत्पन्न कर सकते हैं। नंबर 2 इसके अंदर अस्थमा है। गंभीर अस्थमा अटैक में श्वास नलियों में खून आ सकता है। दोस्तों, इसका तीसरा मेन कारण है ट्यूमर्स। इसके अंदर आपका लंग कैंसर आ सकता है। फेफड़ों में कैंसर खून की खांसी का कारण बन सकता है। दूसरा यहाँ पे बेनाइन ट्यूमर्स हो सकते हैं। फेफड़ों में नॉन कैंसरस ग्रोथ भी खून का कारण बन सकती है। अगला कारण दोस्तों यहाँ पे है वैस्कुलर इश्यूज। इसके अंदर दोस्तों पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो सकता है। ये एक कंडीशन है जिसमें फेफड़ों में खून का थक्का खांसी के साथ खून ला सकता है। दूसरा यहाँ पे पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो सकता है। फेफड़ों की धमनियों में उच्च रक्तचाप भी खून का कारण बन सकती है। इसके अलावा दोस्तों चोट भी इसका एक प्रमुख कारण हो सकता है। फेफड़ों या श्वास नलियों की चोटें जैसे दुर्घटनाओं या चिकित्सा प्रक्रियाओं से भी खून आ सकता है। अदर रीजंस की बात करते हैं तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर से भी ऐसा हो सकता है। इसके अलावा एंटीकोगुलेंट्स यानी कि खून पतला करने वाली जो दवाइयां होती हैं उनकी वजह से भी ऐसा हो सकता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके लक्षणों की। तो खून की उपस्थिति इसका पहला लक्षण है। खून चमकदार लाल, गुलाबी या बलगम के साथ मिश्रित हो सकता है। कभी कभी खून की धारियां भी हो सकती हैं। संबंधित लक्षणों की बात करते हैं तो इसके अंदर लगातार खांसी, छाती में दर्द, सांस लेने में कठिनाई, बुखार, वजन का कम होना और थकावट हो सकती है। दोस्तों, बात करते हैं इसके डायग्नोसिस निदान के बारे में। तो सबसे पहला है मेडिकल हिस्ट्री। संभावित कारणों की पहचान के लिए पूरी तरह से मेडिकल हिस्ट्री लेना, जैसे धूम्रपान, टीबी का संपर्क या पिछली बीमारियां काफी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं। शारीरिक परीक्षण किया जा सकता है। डॉक्टर फेफड़ों की आवाज और दर्द का निरीक्षण करते हैं। इसके अलावा डायग्नोस्टिक टेस्ट जैसे कि चेस्ट एक्सरे फेफड़ों की विसंगतियों की पहचान के लिए प्रारंभिक इमेजिंग टेस्ट है। इसके अलावा CT स्कैन, डिटेल क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग जो ट्यूमर या पल्मोनरी एम्बोलिज्म की पहचान करने में मदद करती है। ब्रोंकोस्कोपी भी एक टेस्ट है। इसके अंदर सीधे श्वास नलियों को देखने और नमूने लेने की प्रक्रिया होती है। इसके अलावा ब्लड टेस्ट समग्र स्वास्थ्य और संक्रमण या थक्के की समस्याओं की पहचान के लिए किया जाता है। दोस्तों, बात करते हैं उपचार और प्रबंधन की। तो इसका जो उपचार कारण पर निर्भर करता है, जैसे इन्फेक्शन के लिए एंटीबायोटिक्स, ट्यूमर के लिए सर्जरी या फिर थक्के की समस्या के लिए दवाइयां होती हैं। दवाइयों की बात करते हैं तो इसके अंदर एंटीबायोटिक्स, सूजन निवारक या विशिष्ट स्थितियों के लिए दवाइयां दी जाती हैं। इसके अंदर कुछ जीवन शैली में बदलाव करना भी बहुत जरूरी हो जाता है, जैसे कि धूम्रपान छोड़ना, उत्तेजक तत्वों से बचना और क्रोनिक स्थितियों के लिए चिकित्सा सलाह का पालन करना, फॉलोअप देखभाल, नियमित जांच और उपचार की प्रगति की निगरानी करना। रोकथाम की बात करते हैं तो दोस्तों इसके अंदर टीकाकरण होता है जैसे टीबी के लिए किया जाता है। इसके अलावा ज्ञात उत्तेजक तत्वों से बचना चाहिए, स्वास्थ्य बनाए रखना चाहिए, स्वास्थ्य सुझाव लेने चाहिए, नियमित जांच और विशेष रूप से उच्च जोखिम वाले व्यक्तियों के लिए जैसे धूम्रपान करने वाले, फेफड़ों की बीमारियों वाले का नियमित रूप से जांच होना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी हेमोप्टाइसिस के बारे में। अगर ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आई है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।